ये छोटी गाय रेल की पटरी के बीच में एक आम का पेड़ लगाती है। फिर हर रोज आम के पेड़ पर पानी डालती है। कुछ दिनों में आम का पेड़ बड़ा होने लगता है और बहुत सारे रसीले आम लगते हैं। लेकिन एक दिन उसी आम के पेड़ वाली पटरी पर एक तेज रफ्तार ट्रेन आती है। गाय ट्रेन को रोकने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन ट्रेन आम के पेड़ से टकरा जाती है और आम का पेड़ टूटकर नष्ट हो जाता है। लेकिन कुछ दिनों बाद उसी जगह से एक छोटा सा आम का पौधा फिर से उगाता है। लेकिन गाय रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।